हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं आ गई हूँ शॉप्सी का फिर से एक पार्सल लेके। अब देखिए आपके सामने अनबॉक्सिंग करती हूँ और ये पार्सल है मेरे हस्बैंड के लिए। तो मैं उनके लिए मंगाई हूँ जिम के लिए एक टी शर्ट, बॉडी टी शर्ट टाइप का है। तो आप देखिएगा कैसा है, और इसकी प्राइस भी बहुत कम है और बहुत कंफर्टेबल है, बहुत अच्छा। देखिए मैं आपके सामने ओपन कर रही हूँ। कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ओके।